अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। तो आज देखिए मैं आप लोगों के लिए एक 4440 सिंगल आईसी वाला एम्पलीफायर छोटा-सा लेकर आया हूँ। तो यहाँ पर देखिए इसमें मैं आप लोगों को ऑन करके दिखा रहा हूँ। तो देखिए ऑन हो गया है और ये हो गया मेरा स्पीकर वाला वायर। सबसे पहले मैं आप लोगों को इसे टेस्ट करके दिखा देना चाहता हूँ। तो चलिए यहाँ पर देखिए हमने ऑन कर लिया है और स्पीकर का वायर भी जोड़ लिया है, लेकिन आवाज़ नहीं है। तो चलिए यहाँ पर खोलकर भी देख लेते हैं इसमें क्या क्या दिक्कतें हैं। तो इस तरह का प्रॉब्लम आप लोग अक्सरों बेशतर एम्पलीफायर में 4440 वाला बोर्ड हो चाहे 6283 वाला बोर्ड हो, तो इस तरह का आप लोग देखे होंगे। लेकिन आज जो इसमें प्रॉब्लम है इसको भी देख लीजिए, इसमें क्या दिक्कत है। तो देखिए यहाँ पर जब हम आईसी के ऊपर हाथ रखे तो इतना ज़बरदस्त गर्म हो रहा था कि मत पूछिए। तो चलिए यहाँ पर साफ समझ में आ गया है कि आईसी गर्म होने का मतलब ही है कि हो सकता है आईसी ख़राब हो या तो कोई और कंपोनेंट यानी कोई डायोड वगैरह कुछ भी ख़राब हो, तो कंडेंसर वगैरह कुछ भी ख़राब होने की वजह से ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है। ये नहीं कह सकता हूँ कि उसी की वजह से है, ऐसा कुछ नहीं है। तो चलिए यहाँ पर हम सबसे पहले इसके आईसी को चेंज कर लेते हैं। हो सके तो आईसी बदल लेने के बाद ही ये मेरा प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। अगर इसके बावजूद भी ठीक नहीं हुआ तो हम फिर कहीं और दूसरे जगह पर एक एक करके छोटा सा बड़ा चाहे जो भी हो सबको चेक करेंगे कहाँ से ये प्रॉब्लम है। तो चलिए हम फटाफट खोलते हैं और इसे हम चेंज करते हैं। तो जब तक हम खोल रहे हैं तब तक मैं आप लोगों से एक बात पूछ लूँ और आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर जवाब दीजिएगा कि आप लोग मेरे चैनल पे कहाँ से आ रहे हैं, वो आपको बताना है। और जो लोग नए जुड़ रहे हैं तो उनसे गुजारिश है कि भाइयों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और जो पुराने हैं मेरे वीडियो को देख रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, उनसे भी कहना है कि आप भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें, शेयर भी करें। तो चलिए यहाँ पर हम फटाफट इसको खोलते हैं। तो आप लोगों के मन में और कुछ भी अगर हो, जैसे कि किसी के मन में है कि फ़लाँ चीज़ हम काम कर रहे हैं लेकिन समझ में नहीं आ रहा है, तो चलिए हम यूट्यूब पर चेक कर लेते हैं। अगर आप लोगों के मन में है और यूट्यूब पे नहीं मिल रहा है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखें, तो मैं उस वीडियो को भी बनाने का प्रयास करूँगा और मैं कोशिश यही करूँगा कि जितना जल्द हो सके आप तक मैं उस वीडियो को पहुँचा सकूँ। तो चलिए यहाँ पर देखिए हमने आईसी को निकाल लिया है और इसे हम चेंज करके आप लोगों को टेस्ट भी करके दिखाएंगे। तो चलिए यहाँ पर हम दूसरे आईसी को लगा लेते हैं। तो आप लोगों को एक बात और अच्छी तरह से मालूम होगा कि ये रमज़ान का महीना चल रहा है और इस महीने में थोड़ा सा रोज़ेदारों को तकलीफ़ यानी मशक्क़तों का सामना करना पड़ता है। इसीलिए मैं कभी कभी वीडियो को नहीं बना पा रहा हूँ, तो मैं इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। रमज़ान का महीना जैसे ही ख़त्म होगा, और वैसे तो अभी काम वगैरह बहुत स्लो चल रहा है इसीलिए थोड़ा सा दिक्कत होता है, इसीलिए काम में थोड़ा सा कमी है और वीडियो आने में दिक्कत है। तो चलिए यहाँ पर हम सोल्डिंग फटाफट करते हैं, क्योंकि
तो सोल्डरिंग करने के दौरान थोड़ा सा ध्यान रखना है, एक दूसरे में टच ना होने पाए। तो चलिए यहाँ पर देखिए लगभग मेरा ये सोल्डरिंग हो चुका है। तो देखिए यहाँ पर पूरा कंप्लीट सोल्डरिंग हो गया, लेकिन अब यहाँ पर चेक कर लेते हैं एक बार खुले हालत में। तो चलिए यहाँ पर देखिए हमने सप्लाई दिया है, लेकिन अभी तक ऑन तो हो गया और मेरे ख्याल से स्पीकर लगा हुआ है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पर आप आवाज़ को सुन पा रहे होंगे। पीछे वाला जो स्पीकर का वायर है उसको टच करा दिया था कोई, कुछ देर तक रख भी दिया था, इसीलिए ऐसी शॉर्ट कर गया है। तो पीछे स्पीकर का 2 वायर जो है उसको बिल्कुल टच नहीं होने देना है, वरना ऐसी ख़राब हो सकता है। क्या हो ही जाएगा। तो चलिए यहाँ पर हम फटाफट सेट कर लेते हैं, उसके बाद तो चलिए यहाँ पर फटाफट हम सेट करते हैं। उसके बाद लास्ट में आप लोगों को थोड़ा सा जो भी हो मैं आप लोगों को ऑन करके फिर से दिखा देना चाहूँगा कि ये आवाज़ बिल्कुल कंप्लीट है या तो अभी भी कोई दिक्कत बाकी रह गया हो तो फिर से इसे हमें खोलना होगा। तो चलिए यहाँ पर हम नट को कसते हैं। तो आप लोगों के सामने ये नट वगैरह हम कस रहे हैं, चाहे 1 मिनट चाहे जो भी लग जाए। तो चलिए यहाँ पर देखिए हम फटाफट नट को कस रहे हैं। कस लेने के बाद मैं आप लोगों को एक बार फिर से लास्ट में चेक करके दिखा दूंगा कि ये आवाज़ बिल्कुल कंप्लीट है। देखिए ये 4440 आईसीस में लगा हुआ है। 4440 का बिल्कुल आवाज़ बहुत शानदार होता है।